हर किसी की चाहत होती है एक सच्चा दोस्त बनाने की, इस दुनिया में ज़िंदगी को मिल बांट के बिताने की। हर किसी की चाहत होती है एक सच्चा दोस्त बनाने की, इस दुनिया में ज़िंदगी को मिल बांट के बिताने की। पता तो हमें भी है कि मरना अकेले है, मगर ये ज़िंदगी है जनाब, ये दोस्त बना ही लेती है।